सो हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और आज का जो व्लॉग है गाइस, आज मैं ना आपको मेरी वाइफ के खराटे सुनाऊंगा। ठीक है, तो मेरे साथ वीडियो में बने रहें, मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें गाइस। तो रात का टाइम होगा तो कुछ दिखेगा नहीं, सिर्फ आपको सुनेगा, खराटे सुनेंगे यार। ठीक है, और जैसे ही खराटे सुनेंगे कुछ देर तक आपको सुनाऊंगा, और उसके बाद रिएक्शन भी बताऊंगा मेरी वाइफ को जगह कि तुम्हारे खराटे थे। ये है रिकमन, और मम्मा के खराटे हम लोग सुनाएंगे। ठीक है रिकमन, ओके। रात को जब मम्मा सो रहे होंगे तो मम्मा के खराटे सुनाएंगे हम लोग। ठीक है, मज़ा आएगा वीडियो में। तो कैसे यार करते हैं रिएक्शन रिकॉर्ड मोंटी की माँ की, और अब खराटे सुनिए। खराटे वाली वीडियो आएगी भाई। ना भाई, खराटे खुराटे वाले ना डालो प्लीज। अब तो आएगी वैसे। यार ऐसे भी लोग नहीं डालते हैं, ये बात। तो कैसे भी लोग डालते हैं, बता। यार मजाक की बात है। घर पे फोन कर देगी? क्या बोली? घर पे फोन कर देगी। चलो यार गाइस, बहुत नींद आ रही है यार। गुड नाइट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।